खांसी की समस्या के लिए आप नोनी, नीम, रेस्पोकेयर का इस्तेमाल कर सकते हैं। वजन घटाने के लिए आप नोनी, क्रिल ऑयल, डाइटरी फाइबर, वेस्लिम कैप्सूल, वेस्लिम शेक का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दांतों की समस्या के लिए नोनी, कैल्शियम, एलोवेरा, नीम टूथपेस्ट का उपयोग कर सकते हैं। आप एसिडिटी और गैस में नोनी, एलोवेरा, आंवला, टॉक्सक्लीन, फाइबर का उपयोग कर सकते हैं। वेस्टीज सप्लीमेंट्स नोनी फ्लैक्स ऑयल, क्रिल ऑयल, गैनोडमा का उपयोग माइग्रेन में किया जा सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक बटन को दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ऑन करें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग द फुल वीडियो।